हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं बनाने जा रही हूँ गोभी का पराठा। गोभी का पराठा आज हम बनाएंगे बिना गोभी का पानी निचोड़े, और बिल्कुल पानी नहीं छोड़ेगा। और आपका गोभी का पराठा बिना फटे हुए बनेगा, बढ़िया से एकदम लजीजदार। तो आइए हम स्वादिष्ट गोभी का पराठा बनाते हैं घर पे। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक कर दें। रोज़ाना सीखें कुछ नया बनाना विद रोज़ाना खाना। सब्सक्राइब कीजिए रोज़ाना खाना को और प्रेस कीजिए इस नोटिफिकेशन बेल को, ताकि आपको मिलते रहे हमारे डिशेस और रेसिपीज़ की नई नई वीडियोस के नोटिफिकेशंस। धन्यवाद। तो देखिए, हम 250 ग्राम गोभी ले लिए हैं। इसका फूल सारा निकाल लिए हैं और हम अच्छे से इसे धुल लिए हैं। तो आप सोच रहे होंगे कि फूल का निकाल के हम करेंगे क्या। तो हम इसका मिक्सर जार में डाल के पीस लेंगे, यानी कि दरदरा पीस लेंगे। तो 2 हरा मिर्च भी लिए हैं, तो मिक्सर जार में भर लेते हैं और इसे ग्राइंड कर लेंगे बिना पानी डाले। और इसका हम पानी नहीं निचोड़ेंगे। तो देखिए, हम इसे मिर्च को भी रख लेते हैं और ग्राइंड होके बिल्कुल तैयार है। थोड़ा सा हम आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, और यहीं पे हम हरा धनिया डाल लेंगे और मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो थोड़ा सा आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। तो देखिए, हम यहाँ पे नमक नहीं डाले हैं। जब हमें बनाना होगा उसी टाइम हम नमक ऐड करेंगे। अगर पहले से नमक ऐड कर देंगे तो पानी छोड़ देगा हमारा गोभी। तो गेहूं का आटा में हम स्वाद अनुसार नमक डाल के इसे गूंद के रेडी कर लेते हैं। उसके बाद जब बनाने चलेंगे तब हम गोभी का जो मिश्रण रेडी किए हैं उसमें नमक डाल के और फटाफट भर के रेडी करेंगे। तो आटा हमें गोभी का पराठा बनाने के लिए बिल्कुल मुलायम लगाना है। जितना मुलायम आटा आप लगाइएगा उतना ही बढ़िया आपका गोभी का पराठा बनेगा, यानी कि फटेगा नहीं और बहुत ही बढ़िया सीख के रेडी होगा आपका गोभी का पराठा। तो देखिए, हम आटा बिल्कुल नरम लगा के रेडी कर ले रहे हैं। किसी भी चीज के लिए अगर आप आटा लगाते हैं, जैसे कि आलू का पराठा हो गया, प्याज का पराठा हो गया, उसे बिल्कुल मुलायम गूने। तो देखिए, हम थोड़ा सा ऊपर से सरसों का तेल लगा लिए हैं कि आटा में अच्छा तरह से चिकनाई बना रहे, और जब इसका हम पराठा बनाएं तो बहुत ही बेहतरीन बने। तो आप आटा को देख के अंदाजा लगा रहे होंगे कि कैसा मैं सॉफ्ट आटा गूनी हूँ। देखिए, तो इसे हम ढक के रख देंगे 10 मिनट के लिए। जब आटा फूल जाएगा उसके बाद हम देखिए आपको दिखा रहे हैं कि आटा हमारा फूल चुका है और बहुत सॉफ्ट है, यानी कि थोड़ा गीलापन है। तो ये जरूरी है। तो देखिए, हम थोड़ा सा अब नमक ऐड कर लेते हैं गोभी का फीलिंग में, और फटाफट चलते हैं हम गोभी का पराठा बनाने। तो देखिए, हम आटा में से थोड़ा सा तोड़ लेंगे, और जितना बड़ा बड़ा आपको गोभी का पराठा बनाना हो उतना बड़ा बड़ा पेंदा आप तोड़ लें, यानी कि लोई बना लें। तो देखिए, हम इकट्ठे 5-6 लोइयां तोड़ लिए हैं। अब हम फटाफट गोभी का पराठा बनाएंगे। तो इस तरीके से आप गोभी का पराठा बनाते हैं दोस्तों, तो ढेर सारा गोभी का पराठा आप बना पाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा कि इतना सारा गोभी का पराठा हम बना लिए मिनटों में। तो देखिए, हमें फटाफट जो भी गोभी का हमारा फिलिंग है सभी लोई में फिल कर लेना है, क्योंकि हम इसका पानी नहीं निचोड़े हैं। तो देखिए, इसे हम पहले से ही भर के रख लेते हैं। इस तरीके से आप भर के, और जो आता है कवर करने वाला पन्नी वाला जो रैप, उससे भी आप रैप करके रख सकते हैं फ्रीज में। और जब आपका मर्जी किया कि हमें गोभी का पराठा सेकना है तो सेक सकते हैं। तो रखने के लिए आप लोई में थोड़ा सा परथन लगा दे पहले। उसके बाद किसी भी चीज से आप चाहें तो फॉइल पेपर से भी कवर करके और रख सकते हैं फ्रिज में। और जब भी आपके घर कोई गेस्ट आए या जब भी बच्चे स्कूल से आए तो आप फटाफट फ्रिज से निकालें लोई को, जिसमें हम फिल करके रखें, और फटाफट आप सेक के गर्मा गर्म रेडी कर लें। तो सर्दियों में दोस्तों गर्मा गर्म गोभी का पराठा ही मजा आता है, अगर वो ठंडा हो जाए तो मजा कम आता है। तो देखिए, हम सभी लोई को भर के रखते जा रहे हैं, और आपको नजर आ रहा होगा कि मैं किस तरीके से खूब सारा फीलिंग डाल डाल के भर रही हूँ। यानी कि हम ढेर सारा फीलिंग डाल रहे हैं गोभी का, थोड़ा सा नहीं डाल रहे हैं। आपको नजर आ रहा होगा कि बहुत से लोग हैं जो 1 चम्मच डाल के बना देते हैं गोभी का पराठा। वैसे में दोस्तों बिल्कुल मजा नहीं आता है। जब गोभी खूब सारा भरा हुआ हो
तभी मजा आता है गोभी के पराठे में, क्योंकि करारा सिकता है। तो देखिए हम सभी लोइयों में भर ले रहे हैं। अब भर के थोड़ा थोड़ा बड़ा कर ले रहे हैं, क्योंकि मैं आपको बना के अभी तुरंत दिखाऊंगी। तो देखिए हम एक लोई को उठा के प्लेट में रखते जा रहे हैं। सभी लोई को रख लिए हैं। अब हम आपको एक पराठा बेल के दिखाते हैं। तो गोभी का पराठा बिल्कुल हल्के हाथों से बेलें, ज्यादा जोर लगा के ना बेलें। तो देखिए इस तरीके से गोभी के पराठा को बेल लें। गोभी के पराठा आप देखे होंगे ज्यादा पतला नहीं होता है, थोड़ा सा ठीक ही होता है रोटी से। तो देखिए हम इस तरीके से बेल के रेडी कर लिए हैं। अब हम तवा गरम कर लेते हैं, उसके बाद गोभी के पराठा डाल लेंगे। ज्यादा हम पतला नहीं किए हैं पराठा को। तवा देखिए गरम हो गया है, थोड़ा सा हम कोई सा भी तेल डाल के ग्रीस कर लेंगे इस तरीके से कि तवा हल्का सा चिकना हो जाए। जब तवा चिकना हो जाएगा दोस्तों, तो उसके बाद आप पराठा बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा कलर आता है। तो देखिए हम पराठा को डाल लिए हैं और दूसरा पराठा इधर बेल के रेडी कर लेंगे। एक तवा पे गया है आपका पराठा और एक आप बेलने के लिए तैयारी कर लेते हैं, तो पराठा एकदम लाइन बाई लाइन बनेगा और फटाफट बनेगा। यानी कि आपको तवा का जो आंच है उसे वेस्ट करने का मौका नहीं मिलेगा और फटाफट आप ढेर सारा गोभी का पराठा बना सकते हैं घर पे। एक साइड से जब पराठा हल्का सा सीख जाए तो हम इसे पलट देंगे और दूसरे साइड इसे ज्यादा सेकेंगे। तो देखिए हम सेक ले रहे हैं बढ़िया से। बीच बीच में इस तरह से चलाते रहें आप कि बिल्कुल बराबर चित्ती आए आपके पराठे के ऊपर। तो देख सकते हैं पराठे में आप चाहे तो कोई सा भी कुकिंग ऑयल लगा सकते हैं, आप चाहे तो बटर या घी, जो भी चीज आप पसंद करते हैं वो लगा सकते हैं। तो मैं देखिए यहाँ पे थोड़ा थोड़ा तेल लगाई हूँ, सरसों का तेल है ये। आप चाहे तो बटर लगा सकते हैं या घी लगा सकते हैं। तो देखिए हम दोनों तरफ तेल को लगा के बढ़िया से इसे करारा कर लेंगे। तो बहुत से लोगों को तेल में का पराठा पसंद आता है दोस्तों, बहुत से लोग हैं जिन्हें बटर घी में पराठा पसंद आता है। तो अपना अपना चॉइस है। तो हमारे घर भी साहबजादे हैं, उनको एक जन को बटर वाला पसंद आता है, एक जन को तेल वाला पसंद आता है। तो देखिए कितना बेहतरीन पराठा सीख के रेडी हो गया है। दूसरा पराठा भी हम इस तरह से डाल के और सेम तरीके से सेक लेंगे और आपको नजर आ रहा होगा कि जो पराठे हैं बहुत ही बढ़िया बन रहे हैं। और ना ही कोई पानी निचोड़ने का झंझट गोभी में से और ना ही इसे कद्दूकस करने का झंझट। मिनटों में जब भी आप बनाना चाहते हो, बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बनाना चाहते हो आप गोभी का पराठा, तो सुबह सुबह भी फटाफट बना सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हम सारा पराठा को सेक के रेडी कर लेते हैं और बहुत बढ़िया बन रहा गोभी का पराठा और हमारा मेहनत बहुत कम लगा इसमें। तो देखिए दूसरा पराठा भी रेडी हो गया। सेम तरीके से हम तीसरा भी सेक लेते हैं। तो देखिए हम कुछ पराठे तो तेल में बनाए हैं, कुछ पराठे हम बटर में बना रहे हैं, जो कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। तो देखिए बटर वाला हम इस तरीके से सेक लेंगे, बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में। इस तरीके से चारों तरफ बटर को हम फैला लेंगे। आप चाहें तो बटर को मेल्ट करके ले सकते हैं, मैं फ्रीज से निकाल के डायरेक्ट ली हूँ। तो देखिए ये भी हमारा पराठा बस सीखने ही वाला है। तो आपको ये गोभी का पराठा बनाने का तरीका हमारा कैसा लगा आप जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। मैं ये नया ट्रिक आप लोगों को दी हूँ। अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो आप भी अपने घर पे एक बार जरूर इस तरीके से बनाएं, क्योंकि आपका सारा मेहनत बच जाएगा। और अक्सर लोग देखे होंगे आपकी जब गोभी का पराठा बनाना का वक्त आता है तो सब लोग डर जाते हैं कि वो भरने में बहुत ही उनको दिक्कत आती है। तो इस तरीके से आप बनाइएगा तो गोभी का पराठा भरने में बिल्कुल समय नहीं लगेगा और बहुत ही लजीजदार, जैसे कि मैं बोली थी, पूरा फीलिंग भरा हुआ। देखिए कितना बढ़िया गोभी का फीलिंग भरा हुआ है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों लाइक कर दें, साथ के साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के पास में बेल आइकन है उसे जरूर क्लिक करें। और ये स्क्रीन पे आ रहा 4 वीडियो, इन्हें भी देखें और अगर आपको अच्छा लग रहा तो जरूर लाइक करें। हम मिलते हैं एक नई रेसिपी में।